और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं इसको मुंह में लेने का शौक है। ये देखो हम बहुत तेज हो रहा है। हम अमरूद इसे खिला रहे हैं। खा बेटा, पूरा तो ना खाओ ना। और हमने भी मुंह में लिया है अमरूद। थोड़ा सा मुझे में मुंह में दो। इट्स ब्यूटीफुल। मुंह में थोड़ा सा मुंह में दो ना। ये देखो गाइस, ये दो मतलब दो तो आप जानते हैं ना। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। अमरूद, दो अमरूद आप जानते हैं। और ऐसा अमरूद ये ठीक है भाई, वो आखिर जो दरख्त है ना उसमें सही है। अभी आओ, थोड़ा सा मुझे ये ठीक लग रहा है। हाँ ये भी सही है। चलो ये हम कर लेते हैं और हम मुंह में लेंगे अभी अमरूद। अमरूद खाओ में ऐसे अमरूद नहीं मिलतेगा। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Come here. This is guava. गाइस तो आप देख सकते हैं, मेरे भी दो तीन दाने करो। चलो जाते हैं, क्योंकि अमेरिका में ये ऐसे दरख्त ही नहीं लगते। ये गाइस इसने बहुत अच्छी बात की है। अमेरिका में ऐसे दरख्त नहीं होते, वो हम बाजार से लेते हैं, पैक हुए होते, महीनों महीनों पैक हुए होते हैं गाइस। कंट्रोल कंट्रोल। और हम जा रहे हैं वापस घर की तरफ। ये हमारा आज का व्लॉग था और ये दूसरा भी आ गया है। बच्चे बात नहीं, सॉरी, ये भी बहुत अच्छा गुडेबाज है। आ जाओ ना। हम गवावा का की तरह आती है। हम जा रहे हैं अभी। अमरूद का मजा ही कुछ और है गाइस, मुंह में लेने में। वाह, बैक का व्यू दिखाओ। हम आपको बैक का व्यू दिखा देते हैं। आइए, इसमें तो नहीं, गजब बेइज्जती है। इसमें नहीं होता भाई। ए, ये पिक्चर निकालते। चलो बस, चलो चलो ठीक है, गम ना करो। ओ हमने मोबाइल भी उल्टा पकड़ा यार। गाइस हम अमरूद के खाने के लगे हुए हैं। Nice guava. लेने का बहुत शौक है गाइस अमरूद। और ये हमारा गांव है, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। ये हमारे पहाड़ है यानी कि माउंटेन। और ये हम देने जाने मतलब घर की तरफ जा रहे हैं। और ये अंधेरा हो चुका है क्योंकि मेरा हाथ आ गया था। मेरे हाथों में भी बहुत खारिश है। और ये हमारी पार्टी हो रही है। क्या हो रहा है? पार्टी हो रही पार्टी। फुल में मुर्दा को। चलो गाइस हम जाते हैं बस। ये लोग यहाँ तक क्या ही था। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। और वो देखो पीछे से कुत्ते आ रहे हैं भाई, वो देखो कुत्ते। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं। मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।